दोस्तों ये येलो फुटेड ग्रीन पिजन है। यहाँ पर दो बैठे हैं तार पे। अभी आप एक देख पा रहे हैं क्योंकि यहाँ पे ये छोटे छोटे नीम के पेड़ हैं, काफ़ी घने हैं। तो अगर दूसरा फोकस में आया तो मैं दिखाऊंगी, वरना ये येलो फुटेड ग्रीन पिजन यहाँ पर बैठा हुआ है। और पिजन्स की एक वैरायटी है। पिजन्स जो जिस ऑर्डर में आता है उसको कहते हैं कोलम्बिफॉर्मिस। और जो कॉमनली हम देखते हैं रॉक पिजन या स्पॉटेड डव या लाफिंग डव, तो डव्स और पिजन्स में भी फ़र्क होता है। और जो हमारे रॉक पिजन्स हैं वो तो काफ़ी ज़्यादा अग्रेसिव हो चुके हैं अब, लेकिन ये येलो फुटेड ग्रीन पिजन जो है ये बहुत ही सॉफ्ट नेचर का होता है।